आइए जानते हैं जानवरों के बारे में 5 हैरान कर देने वाले फैक्ट्स जो आपको चौंका देंगे। फैक्ट नंबर 1, पृथ्वी का सबसे बड़ा जानवर जिराफ पृथ्वी का सबसे कम समय तक सोने वाला जानवर है, जो 24 घंटों में सिर्फ 30 मिनट से 1 घंटे तक ही सोता है। फैक्ट नंबर 2, हाथी पृथ्वी का इकलौता ऐसा जानवर है जो कूद नहीं सकता। फैक्ट नंबर 3, कंगारू की ग्रोथ कभी नहीं रुकती, यानी कि एक कंगारू बढ़ता ही रहता है जब तक वह मर नहीं जाता। फैक्ट नंबर 4, ऑस्ट्रिच इकलौता ऐसा जानवर है जिसका दिमाग इसकी आंख से भी छोटा होता है। फैक्ट नंबर 5, वैक्यू फिश ऐसी मछलियों की प्रजाति है जिनके दांत बिल्कुल किसी इंसान की तरह लगते हैं। इनमें से कौन सा फैक्ट आपको सबसे मजेदार लगा, कमेंट करें।